बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और हम भी अल्लाह पाक के करम फजल से बिल्कुल ठीक है। आप जहाँ भी हमें चांस और मुस्कुराते हुए सीने खुदा के साथ करते हैं आज भी मजेदार व्लॉग का आगाज़। अगर आप हमारे चैनल नए हैं तो जल्दी जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो आज हम आए हुए हैं पुरानी दौर की आटा चक्की पे, आपको दिखाते हैं मज़ीद वीडियो बहुत ही करीब जाकर।